भाई, क्या आप एक ऐसी जगह की कल्पना कर सकते हैं जहां पर पानी का रंग देखकर आने वाली मौतों, युद्ध या सुख शांति की भविष्यवाणी की जाती थी। एक ऐसी जगह जहां आज भी 12,000 फीट की ऊंचाई पर कड़ाके की ठंड में आधी रात को एक मृत सैनिक घोड़े पर सवार होकर देश की सीमाओं की रक्षा करने के लिए निकलता है। और एक ऐसी घाटी जिसके बारे में बुजुर्ग कहते हैं कि आज भी पूर्णिमा की रात को झील की गहराइयों से रहस्यमय आवाज़ें और परछाइयाँ दिखाई देती हैं। जी हाँ, मैं किसी काल्पनिक हॉलीवुड फिल्म के स्क्रिप्ट की बात नहीं कर रहा। मैं बात कर रहा हूँ भारत के स्वर्ग कहे जाने वाले सिक्किम की गोद में बसी एक ऐसी जादुई, रहस्यमयी और अलौकिक झील जिसे दुनिया सोमगो झील या चांगू लेक के नाम से जानती है। आज मैं आपको केवल एक पर्यटन स्थल की सैर पर नहीं ले जा रहा, बल्कि प्रकृति, आस्था और अनसुलझे मिथकों के अद्भुत त्रिकोण में ले जा रहा हूँ, जिसे जानने के बाद आपका तार्किक दिमाग भी सोचने को मजबूर हो जाएगा। साथियों, सोमगो का भूटिया भाषा में मतलब होता है पानी का स्रोत। यह कोई साधारण झील नहीं है। यह पहाड़ों की गोद में पिघलती बर्फ से बनी एक हिमनद झील है। सर्दियों में यह पूरी तरह जम जाती है और चांदी की चादर जैसी दिखती है, तो वहीं गर्मियों और मानसून में इसके चारों ओर खिले बुरांस और तरह तरह के अल्पाइन फूल इसे रंगों का कैनवास बना देते हैं। सांस्कृतिक रूप से यह क्षेत्र बेहद समृद्ध है। ऐतिहासिक रूप से यह रास्ता ओल्ड सिल्क रूट का हिस्सा रहा है, जो भारत और तिब्बत जो भी चीन का भाग है उसको जोड़ता है। यह सिक्किम की भूटिया, लेप्चा और नेपाली संस्कृतियों का ऐसा खूबसूरत मिश्रण देखने को मिलता है, जो पर्यटकों को केवल प्रकृति से नहीं बल्कि यहाँ के लोगों के बड़े और दयालु दिलों से भी जोड़ देता है। आज सोमगो झील सिक्किम पर्यटन की ऋण है। यहाँ आने वाले पर्यटकों के लिए रंग बिरंगे कपड़ों और घंटियों से सजे याक की सवारी करना एक जीवन भर का अनुभव बन जाता है। इसके पास ही स्थित बाबा हरभजन सिंह मंदिर और कुछ ही दूरी पर मौजूद ऐतिहासिक नाथुला पास इसके आकर्षण को कई गुना बढ़ा देते हैं। यहाँ की स्थानीय दुकानों में मिलने वाली गर्मा गर्म थुपका, मोमोज और सिक्किम चाय पर्यटकों के सफ़र में स्वाद का ऐसा तड़का लगाती हैं कि लोग ठंड को भूल जाते हैं। सोमगो झील से जुड़ी बहुत सारी मिथक और मान्यताएं हैं कि भविष्यवाणी करने वाला पानी इसको क्यों बोला जाता है। प्राचीन काल में बौद्ध भिक्षु इस झील के पानी के बदलते रंग को देखकर भविष्य का अनुमान लगाते थे। माना जाता था कि अगर पानी का रंग गहरा और मटमैला हो जाए तो आने वाले किसी संकट या अशांति का संकेत होता था। आज भी स्थानीय लोग इस पानी को बेहद पवित्र मानते हैं। इसके अलावा हर साल गुरु पूर्णिमा के अवसर पर सिक्किम के पारंपरिक ओझा या हीलर्स जिसको बोलते हैं, जिन्हें स्थानीय स्तर पर झाकरी भी कहा जाता है, यहाँ इकट्ठा होते हैं। वे इस झील के पवित्र पानी का लाभ उठाने और अपनी आध्यात्मिक शक्तियों को जगाने के लिए यहाँ विशेष अनुष्ठान और नृत्य करते हैं। इसके अलावा इस झील की उत्पत्ति से संबंधित कुछ बुजुर्ग दिलचस्प कहानियां सुनाते हैं। कहा जाता है कि सदियों पहले यहाँ कोई झील नहीं थी, बल्कि एक खूबसूरत समतल घाटी थी। यहाँ चरवाहे अपने याक चराने आते थे। एक रात वहाँ के एक सबसे बुजुर्ग चरवाहे के सपने में एक देवी आई। उन्होंने चेतावनी दी कि यह पूरी घाटी जल्द ही पानी में डूबने वाली है, इसलिए अपनी जान बचाकर यहाँ से तुरंत निकल जाओ। अगले दिन सुबह उस बुजुर्ग ने सभी को यह बात बताई, लेकिन बाकी चरवाहे ने उसे पागल समझकर उसका मजाक उड़ाया। मजबूरन वह बुजुर्ग अकेले ही अपने याक को लेकर यहाँ से चला गया। कहते हैं कि उसी समय एक भयानक तबाही आई और पूरी घाटी पानी से भर गई। जो लोग पीछे छूट गए थे वे अपने याक सहित उसी में समा गए। स्थानीय लोगों का मानना है कि आज ही पूर्णिमा की रात को झील के बिल्कुल बीचों बीच उन चरवाहों के भूतों और याक की परछाइयाँ देखी जा सकती है। यही कारण है कि सोमगो झील के आसपास रहने वाले ग्रामीण आज भी इसे भगवान के रूप में मानते हैं। सोमगो पोखरी संरक्षण समिति के माध्यम से यहाँ के स्थानीय लोग इस बात का पूरा ध्यान रखते हैं कि पर्यटक यहाँ गंदगी न फैलाए, क्योंकि उनकी मान्यता है कि प्रकृति को गंदा करने से देवता नाराज हो सकते हैं। अंत में मैं यही कहूँगा कि सोमगो झील सिर्फ देखने की जगह नहीं है, बल्कि यह महसूस करने की जगह है। यह हमें सिखाती है कि प्रकृति, संस्कृति और हमारे विश्वास आपस में कैसे जुड़े हुए हैं। जब आप वहाँ खड़े होकर हवा में उड़ती रंग बिरंगी प्रेयर फ्लैग्स, प्रार्थनाओं की पताका को देखेंगे तो आपको लगेगा कि आप ईश्वर के सबसे करीब हैं। आइए हम सब इस सुंदर धरोहर का सम्मान करें और इसकी पवित्रता को बनाए रखने का संकल्प करें। धन्यवाद। जय हिंद।